जन्म से जो बच्चा नहीं सुन पाता है उसे कंजेनेटली डेफ कहते हैं। हर 1000 जन्मों में से 8 ऐसे बच्चे होते हैं जो कंजेनेटली डेफ होते हैं। नियोनेटल स्क्रीनिंग प्रोग्राम के अंतर्गत ऐसे बच्चों का पता लगाया जा सकता है। जन्म पे उनकी एक जांच हो सकती है जिसको ऑटो एकॉस्टिक एमिशंस कहते हैं और हमें पता लग सकता है कि ऐसे बच्चे सुन पाते हैं या नहीं। जो बच्चे सुन नहीं पाते हैं रिजल्टेंटली वो बोल भी नहीं सकते और इसकी वजह से वो नॉर्मल स्कूल नहीं जा सकते, नॉर्मल लाइफ नहीं जी सकते। जब हम स्क्रीन करते हैं बच्चों को तो हमें पता लग जाता है कि कौन से बच्चे नहीं सुन पाते हैं और उनको हम कॉक्लियर इम्प्लांट के फॉर्म में, जिसको बायोनिक ईयर्स भी कहते हैं, एक नई उम्मीद दे सकते हैं, नॉर्मली लाइफ जीने का अवसर दे सकते हैं, नॉर्मली सुनने और बोलने का अवसर प्रदान कर सकते हैं। यह सुविधा हमारे अस्पताल में मौजूद है, तो प्लीज़ अपने बच्चों को स्क्रीन कराइए